अस्सलाम वालेकुम। जी, तो आज हमारा कनाल पटवारी टाइपिंग टेस्ट के हवाले से दूसरा क्वेश्चन है। पहले क्वेश्चन का मैंने आंसर दिया था पिछली वीडियो के अंदर, और वो क्वेश्चन ये था कि सर कितने ज़्यादा सर्कल के अंदर अगर किसी बच्चे का टाइपिंग रिटन टेस्ट पास हुआ है तो क्या उसके उतने ही टाइपिंग टेस्ट होंगे। तो उसका आंसर था जी हाँ, जितने ज़्यादा सर्कल्स में उसका रिटन टेस्ट पास हुआ है उतने ही सर्कल्स में उसका टाइपिंग टेस्ट होगा। अब आज का क्वेश्चन ये है कि सर अगर किसी बच्चे का किसी एक से ज़्यादा सर्कल्स के अंदर टाइपिंग टेस्ट पास हो जाता है तो फिर क्या होगा। तो जी हाँ, जितने सर्कल्स के अंदर उसका टाइपिंग टेस्ट पास होगा उतने ही उसके इंटरव्यूज़ होंगे, और वो उतनी ही जगह पर सिलेक्ट होगा, और वो ख़ुद से जिन सीट पर चाहेगा, जिस सर्कल्स में चाहेगा कि उसने हाँ इस सर्कल में उसने जॉब करनी है तो वो उसमें चला जाएगा, और वो दूसरी सीट्स को छोड़ देगा अगर वो एक से ज़्यादा सर्कल्स के अंदर उसका एलोकेशन हो जाती है, उसका इंटरव्यूज़ पास हो जाते हैं। और ये मेरा पीछे बैकग्राउंड आप देख रहे हैं, ये रेलवे लाइन है, और इस रेलवे लाइन की खूबसूरती ये है कि ये पाकिस्तान का आखिरी बॉर्डर है इंडिया के साथ। इससे आगे बिल्कुल नेक्स्ट जो स्टॉप आता था वो इंडिया का था अमृतसर। ये आखिरी रेलवे स्टेशन का जो है, रेलवे स्टेशन का है स्टेशन जिसे कह लें आप। तो ये हमारे पास पाकिस्तान का आखिरी स्टेशन है, और इस स्टेशन का नाम है अमरुका। इसकी पिक्चर ही आपके सामने शो हो रही होगी। ये आखिरी स्टेशन है, और इसके पीछे आगे जो है ये है आपके पास इंडिया आ जाता है। तो ये पहले ट्रैक चलता था, लाइनें चलती थी। ये मेरे पीछे जो आप देख रहे हैं, ये जो छोटी सी बनी हुई है मैं ईंटों की पहाड़ी सी, इसके ऊपर जब माल बरदार गाड़ियाँ आती थी भावल नगर की तरफ से और या इंडिया की तरफ से, तो यहाँ आकर माल उतारती भी थी और यहाँ से लोडिंग भी करते थे ताकि वो इंडिया की तरफ लेके जा सके या फिर भावल नगर की तरफ लेके जा सके। तो ये जो रेलवे लाइन था ये फिर बाद में बंद हो गया, जब समझौता एक्सप्रेस बंद हुई तो ये फिर लाइनें थी ये बंद होगी। तो यहाँ पर आके फिर जो इससे अगला स्टॉप था वो बंद हो गया, और ये लाइनें अब आगे ट्रेन नहीं जाती। अब तो खैर यहाँ तक भी ट्रेन नहीं आती, ट्रेन पीछे रह जाती है सम्मा सट्टा तक, और सम्मा सट्टा जो कि भावल नगर में है तो वहाँ पर रह जाती है। ये थी मेरी आज की वीडियो जिसके नाम हमने बताया कि कनाल पटवारी टाइपिंग टेस्ट के दूसरे क्वेश्चन का आंसर दिया। अगर आपको मज़ीद भी कोई क्वेश्चन हों तो आप ज़रूर पूछ सकते हैं कमेंट करके, मैं इंशाल्लाह आपको आंसर करूंगा। और इंटरव्यू सेशन के हवाले से इंशाल्लाह जल्दी हम इंटरव्यू सेशन अनाउंस करने जा रहे हैं, जिसके अंदर सिर्फ 1000 रुपये फ़ीस होगी, और वो भी फ़ीस इसलिए होगी ताकि बच्चे रेगुलर क्लासेस ले सकें। 7 लेक्चर्स होंगे, और 7 लेक्चर्स के अंदर इंशाल्लाह मैं इंटरव्यू की आपको मुकम्मल तैयारी करवा दूँगा सिर्फ 1000 रुपये के अंदर, और उसमें कोई चीज़ ऐसी छोड़ूंगा नहीं जो आपको इंटरव्यू के अंदर हेल्प ना करेगी। इंशाल्लाह आप कामयाब ठहरेंगे। दुआ में याद रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज़।